तो इतने दिन से वीडियो इसलिए नहीं आई भाई, थोड़ा बिजी चल रहा था और चोट वगैरह भी लगी थी। तो आज हमारे पास दो बाइक है, एक BS4 और एक BS6। दोनों में साउंड कंपैरिजन करेंगे और पटाखा मार के देखेंगे कौन सी बाइक अच्छा पटाखा मारती है। दोनों में सेम साइलेंसर है, बैंड पाइप भी दोनों में इंस्टॉल की हुई है, सी बैंड पाइप और शॉर्ट बोतल साइलेंसर। तो देखेंगे कौन सी बाइक जो है बड़ी आवाज़ करती है और बढ़िया पटाखे मारती है। बिना देरी किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले करते हैं BS4 को स्टार्ट और आवाज़ सुनते हैं इसकी। कर भाई BS6 स्टार्ट कर भाई ऑन। तो एक साथ स्टार्ट करेंगे और फिर देखते हैं आवाज में क्या फर्क आता है। करो भाई स्टार्ट। दोनों के साथ में आवाज सुन लो भाई, बिना रेस की आवाज है। जैसा कि आपने BS6 और BS4 की आवाज़ सुनी, साउंड में कितना फ़र्क लगा एक बार बताओ। और फिर भी एक बार दोबारा चेक करने के लिए दोनों को साथ में भगाएंगे और साउंड कंपैरिजन करेंगे किसमें कितना फ़र्क आता है। साइलेंसर दोनों में सेम है, बस BS4 और BS6 का फ़र्क है। तो इनको देखते हैं अभी भगा के पर कितना साउंड जो है फ़र्क आता है नहीं आता है BS4 और BS6 में। ये BS4 है और ये BS6 है। तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। 1 2 3। इस वीडियो के बाद शाम वाली वीडियो सीधी ऐड कर दूंगा मैं, उसमें देख लेना पटाखे की BS6 और BS4 की दोनों की फ्लेम के साथ और आवाज़ के साथ। अभी ना ही तो आवाज़ सुन रही है ना ही फ्लेम आ रहा है, तो दिक्कत हो रही है थोड़ी वीडियो बनाने में भी। वो शाम को शूट करते हैं। साउंड आप लोगों ने नहीं सुनी ली फिर भी, जैसा कि बोला था भाई शाम को दिखाऊंगा आपको पटाखे वाली वीडियो। अभी जो है थोड़ा फ्लेम वगैरह भी नहीं आया था और ना ही आवाज़ आ रही थी, तो इसलिए जो अभी वीडियो बनाने आए हैं BS4 और BS6 के पटाखे कंपेरिजन की। तो भी आए यहाँ पे, सुनसान जगह है वैसे, तो किसी को दिक्कत भी नहीं होगी पटाखों से। तो यहाँ पे करते हैं टेस्ट BS4 वर्सेस BS6 का। पहले BS6 का करते हैं, मेरे वाली बाइक का कैसे पटाखे मारते देखते हैं। ले भाई बड़ा BS6 के पटाखे। अब BS4 की बारी है, BS4 करते चालू और BS4 की दिखाते हैं पटाखे। कर भाई चालू। चल भाई BS4 को करते चालू। अब इसके देखते हैं कैसे पटाखे हैं। कान सुन कर दे भाई इसने तो। ये देखो लोग भी आ गए हैं, भाग रहे हैं यहाँ से हम। जब लोगों ने BS6 और BS4 के पटाखे सुन लिए होंगे, ऐसे कंपैरिजन का पता नहीं लग रहा। अभी करते हैं, जैसे दोनों बाइक को स्टार्ट करके इकट्ठी लेके जाएंगे और जब कैमरा को क्रॉस कर जाएगी ना बाइक, तो दोनों बाइक में लगातार कंटिन्यूसली पटाखे मारेंगे और फिर पता चलेगा कौन सी बाइक जो अच्छे पटाखे मारती है। वैसे तो जो BS4 है वो लगातार पटाखे मार रही है, BS6 रुक जा रही है बार बार, पता नहीं क्यों, क्या दिक्कत आ रखी है, या फिर BS6 में लगते ऐसे हैं। ट्राई तो करता नहीं वैसे तो मैं, क्योंकि इंजन में बहुत फर्क पड़ता है ऐसे। तो करते हैं स्टार्ट बिना देरी के। ले भाई
बार दोनों को इकट्ठी करके खड़ी करके और फिर मारते हैं पटाखे। एक बार और शूट करते हैं, देखते हैं। भाई मेरा मन सा नहीं मान रहा, लग रहा है जैसे BS4 ज़्यादा पटाखे मार रही है। एक बार और ट्राई करते हैं। भाई कैसी लगी आप लोगों को वीडियो? लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताना। और ऐसी वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। ऐसे पटाखे मत मारा करो, इंजन को बहुत हार्म होता है। भाई ये किसी की नहीं मानता, जाने दो इसको। सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई। जय बाबा भाई। मिनट पटना तू हस बल्लीए किड़ा करदा तंग मैनू दस बल्लीए साडे मैटर च आउंदी ना प्लस बल्लीए करदा तंग किड़ा 10 बल्लीए। सब्सक्राइबर मिले हैं, पर उनके बात करते हैं भाइयों से। रोक लो भाई, साइड करो। कैसे हो भाई? हो बढ़िया भाई। कैसा है गोलू भाई? बढ़िया भाई। ये भाई सब्सक्राइबर अपना कैसा भाई? भैया आपकी वीडियो देखी थी हमने। अच्छा भाई। भैया हमें व्लॉग में ले लोगे? अरे भाई क्यों नहीं। क्या नाम भाई आपका? भाई मेरा नाम मयंक है भैया। मैं आपकी वीडियो बहुत पहले से देख रहा हूँ भैया, बहुत बड़ा भाई। फैन अपना सब्सक्राइबर मिला है भाई हमें, आपकी बहुत अच्छा लगा भाई सब्सक्राइबर से मिलके भाई। ऐसे ही मिलते रहा करो भाई सारे भाई। और भाई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।